यन कुमार और आधे घंटे फिर लास्ट में हम सेशन को थोड़ा शॉर्ट रखा जाए। ठीक, आज के सेशन का थीम है आज नहीं कल, आज और कल। ठीक, पंडित नितेश मौर्य। गुड आफ्टरनून एवरीवन, माय नेम इज़ नितेश मौर्य। आई एम AIR 90 दिस ईयर एंड आई एम फ्रॉम हरियाणा एंड आई डिड माय स्कूलिंग ऑल द वे फ्रॉम हरियाणा इटसेल्फ। After that, I did my BTech from IIT Roorkee in Metallurgical and Materials Engineering. And after that, I took chemistry as my optional. And this was my second serious attempt, and overall, it was my fourth attempt. So this was my background, deep background. And regarding chemistry, I think it is a really good optional. I remember in 2019 when I gave for the first time, my aggregate was around 190 only, and this time I have scored around 272 is my aggregate this time. And in between I also gave, and my aggregate was around 218. So you see, you can increase your scores, you can increase your scores, and paper 1 and paper 2 both provide an immense opportunity to increase your scores. So I think it is a really good optional. And regarding the strategy for paper 1, I think you can start with source notes, and for physical chemistry, for numericals, I think you can go for PSP or KL Kapoor, any book you can go for numerical. You should practice in the UPSC style notebook, you should practice in the UPSC style notebook, because there is a crunch of space in the actual exam. And you should write in the actual sheet so that your answer gets finished in one or two paper within the limited space. You should write in that. And I think you should give SIRS means test series, and you should practice previous year questions. So test series plus previous year questions should be done in order to get a grip or your practice. So I think that should be done. And apart from that, I think can I just I just okay, I just jot it down. Okay, so previous year questions and numericals from KL Kapoor you can do, and SIRS test series should be done in UPSC style notebook, that you can do for physical chemistry. And you should focus on repetitive topics. For instance, in chemical bonding, there is this question on bond order and bond length, which is repetitively coming. In photochemistry, there is this topic on quantum yield, Jablonski diagram, which is repetitively being asked for the last few years. So that you should cover. And I think in thermodynamics, Maxwell relations is important. So you should identify these repetitive topics from the previous year questions. So you should do that, I think. And if you focus on those topics, I think there is a very good chance that you will be getting your questions on physical chemistry right. And regarding inorganic chemistry, I think SIRS notes are enough, but if you want to do some value addition, I think you can go for R.D. Madan. There is a book, R.D. Madan. You can go for it. I think coordination chemistry is very good in it. Also, bioinorganic chemistry is good. So that you can do. And apart from that, previous year questions plus SIRS test series. That should be done. And focus on repetitive topics again, because for instance, in coordination chemistry, there is always this question on shape of coordination compound. This year also it was asked. And then there is a compulsory question on bioinorganic chemistry. Earlier you could avoid that, but now it is being put in compulsory questions. So you have to cover that bioinorganic chemistry, because
there is a difference between getting 250 and getting 270 to 280. And that difference is due to these small topics like bio and organic chemistry, silicones, which we tend to leave, I think these should be covered. And if you do that, I think inorganic is very scoring. There are very direct questions in inorganic chemistry that you can do. And I think any questions regarding paper one, if you have, you can ask me. Paper one. Then we will move to paper two. Numericals, yeah. So regarding numericals, I think you should do PSP or KL Kapoor, any one, okay? And you should solve those numericals. I think it covers all types of numericals, all types it covers in thermodynamics, electrochemistry. You should do that. It will be a good practice. And also previous year questions, you should do that. Any other doubt? Ask. Sorry? Physical spectroscopy is not in UPSC syllabus. No, it is not in. आपके DU में fifth semester में वही आपको pass भी करवाता है quantum छोड़ने के बाद. Answer writing for paper one. Okay. So you should do previous year questions. You take that book on previous year questions and try to solve those questions in UPSC style notebook at home. Apart from that, you do mains test series of sir. No, you have to combine previous year questions with test series. I did that and I think it is quite effective. Okay. Any other questions? Sir, how to write precise answers? Precise answers. Yeah, actually writing precise answers is really important, especially in paper one, because this year I remember there was a limited space in paper one. Paper two we had a lot of space, but in paper one there was very little space. So you should focus on quality plus quantity. There should be a mix of quality and quantity. Your answer should be sufficient that you meet the demand of question, but it should not be over, you know. It should not be overdone, because if you do that, you will be filling a lot of space with unnecessary things. So with a small introduction, I think you should target the core of the question. You should get to that, okay? And making diagrams and all that, you should manage that space. For effectiveness, you can divide the page into two parts. You can do that, okay? For instance, if there is a question on difference between two things, you can make a vertical line and divide it into two parts, partition it. Okay, those things you can do. Okay. Any other question? Sir. Yeah. Chemistry with GS. As in something is in practical. Yeah. So, for example, there's a question of chemistry. Mm-hmm. So last year, artificial photosynthesis was in GS. Mm-hmm. So that kind of thing, do you connect with the disconnect with that? Mm-hmm. So, do we try to do that, or impact that? Well, I did it. I did it in lithium-ion battery questions. Yeah. I used to do that. Yeah, you can do that. But you should not write those anode cathode reactions. No, it should be look like a GS answer. When you do it in GS answer, it should look like a GS answer. No, in the chemistry. In the chemistry. Okay. Yeah, you can do that. You can do that. Is it beneficial or it is beneficial. Yeah, I have done that. Okay. So GS में तो जैसे कि सवाल आते हैं तो हम लोग वैल्यू एडिशन कर सकते हैं. मैगजीन्स हैं, गवर्नमेंट की या फिर न्यूज़पेपर है, अगर कोई कोचिंग में पढ़ाया है जीएस तो हम अपनी तरफ से ऐड कर सकते हैं ताकि हमारा आंसर आउटस्टैंडिंग लगे दूसरों से अलग. आंसर में डिफरेंस है आप 70 स्टूडेंट की कॉपी दे दीजिए हमको.
दस नंबर का क्वेश्चन हम 0.5 से लेकर 8 नंबर तक देंगे, और वैल्यू एडिशन तो आपको पता चलेगा कल कल से कितने वैल्यू एडिशन होते हैं आंसर में। देखो अगर क्वेश्चन आता भी है ना, फॉर इंस्टेंस एक क्वेश्चन बन सकता है कि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में कि निकेड बैटरी है ना, आप इसकी वर्किंग लिखिए, इलेक्ट्रोड रिएक्शंस, इलेक्ट्रोड रिएक्शंस लिखिए, एंड हाउ लिथियम आयन बैटरी इज गोइंग टू बी बेटर इन बेटर देन दिस। तो यहाँ पे आप अपनी मैगजीन्स जो आप बोल रहे हो ना विजन की, उनकी आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है ना। हायर चार्ज डेंसिटी, हायर एनर्जी डेंसिटी वो सब लिखा है ना, वो सब आप यूज़ कर सकते हो। हाँ हाँ बिल्कुल कर सकते हैं। हाँ यार मैंने सर से ही पढ़ा है। हाँ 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 बिल्कुल करता है। एग्जीक्यूशन की ही तो बात कर रहा हूँ मैं, जो सर के नोट्स है उससे आपका नॉलेज आ जाएगा। एग्जीक्यूशन आप सर की टेस्ट सीरीज और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से बनाएंगे एग्जीक्यूशन, ठीक है ना। राइटिंग अप्रोच, प्रेजेंटेशन जो होती है उसके मार्क्स मिलते हैं। पीएमपी का फंडा चलता है प्रैक्टिस मेक ए मैन परफेक्ट। जितना ज़्यादा आप साइंस में प्रैक्टिस करोगे, साइंस में कोई भी सब्जेक्ट हो, जितना ज़्यादा राइटिंग का प्रैक्टिस करोगे तो उतना ज़्यादा आप जो है वहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकोगे। वहाँ पे आपको 3 घंटे में रिप्रेजेंट कर, आप जो 3 साल में की चीज़ें वो मैटर नहीं करते, आप 3 घंटे में क्या किए वही आपके मार्कशीट पे आता है, वही आपका रैंक डिसाइड करता है। और 3 घंटे में आप ये मत सोचिए कि आपको सोच कर लिखे, अगर 3 घंटे में 3 क्वेश्चन भी अगर आप सोच कर लिख देंगे तो बाहर निकल के फिर से प्रीलिम्स का तैयारी करेंगे, क्योंकि आपको फिर मार्क्स नहीं आएगा। वहाँ आप लिखने नहीं गए, वहाँ आपको फोटो स्टेट कर ले गए, ये पैकिंग। So I think we should move to paper 2, if there is an, okay. No, you can use it. You can use mathematical symbol, implies and all. You can use, yeah, you can do that in derivations, in numericals, you can do that. And for derivations, I think you should practice it by hand, because वो देख के ऐसा लगता है कि हो जाएगा, but वो कई बार होता नहीं है वहाँ पर प्रेशर में, तो कर लेना thermodynamics में especially. So moving to paper 2, I think sir's notes are comprehensive. Okay, so you don't need to do anything else, but if you want to practice, I think you can go for a book named Nimai Tiwari. I think it is a good book for practice, for practicing, okay. And for pericyclic photochemistry, there is a book named Jagdamba Singh. You can go and practice those 200 questions at the end. It covers all the variations of pericyclic and photochemistry. Aana hoga, wahin se aayega. Okay, to wahan se aap kar sakte hain. उसके अलावा वही प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एंड टेस्ट सीरीज ऑफ सर, ओके। एंड रिगार्डिंग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, आई थिंक ऑर्गेनिक केमिस्ट्रीज प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आर वेरी इंपॉर्टेंट। आई प्रैक्टिस फ्रॉम 2002 टू 2021 बाय हैंड इन माय यूपीएससी स्टाइल नोटबुक। आई प्रैक्टिस, आई रोट द आंसर ऑफ ईच एंड एवरी क्वेश्चन बाय हैंड। So I think it is a very good way to practice organic chemistry through previous year questions, okay. And many of the questions get repeated as well. For instance, I remember there was this last question on spectroscopy, UV spectroscopy, and it was directly from 2018 paper. So many questions can get repeated, okay. So you can do that. Apart from that, when you write mechanisms, I think you should not only make arrows and make the product, you should also explain it. For instance, if you write step 1, so in the bracket you should write what rearrangement is this and what named reaction is this. You should write it there and then, okay. You should explain every step, but you should not over explain it so that you know your paper gets
lagged. So you should avoid that. And I think you should practice in UPSC style notebook, that I can, you know, because it will give you a very good experience of writing answers within that concise space. You would get habitual to that. Okay, so you can do regarding paper 2. And I think you should practice a lot. I think paper 2, I would say it is easier to practice paper 2 than paper 1. I mean revise. You can easily revise paper 2 in 2 to 3 days, but paper 1 takes a lot of time. So once you get a basic hang of the reactions, reaction mechanisms, and pericyclic photochemistry, spectroscopy, I think you will be able to score very high in this paper. Okay. So any questions from paper 2? Can you maintain some separate notes for organic chemistry paper 2? No, I think SIRS notes are enough. Apart from that, I practiced. Yeah, I used to practice, and I used to revise the answers of previous year questions, which I had written by myself. Two days before mains. जैसे कि नोट्स करीब करीब हम बनवा देते हैं, हमको तो पता नहीं, आप लोगों को पता होगा, कुछ बच्चे बताते हैं कि 7 कॉपी होता है, नहीं दोनों पेपर मिला 7 कॉपी होता है, तो कभी पूछे नहीं बता टू दिन में सर बोला तो 7 कॉपी। तो इनका कहना है कि क्या सॉफ्ट नोट्स भी बनाना इम्पोर्टेंट होता है? सॉफ्ट नोट्स, ये सॉफ्ट नोट्स और सॉफ्ट नोट्स का क्या रोल है पूछना था यार। मैंने नहीं बनाया था शॉर्ट नोट्स, आप चाहो तो बना सकते हो, रिएजेंट वाइज बना सकते हो, ठीक है, नेम रिएक्शन का एक बना सकते हो, ठीक है, वो कर सकते हो आप। Objective type tricks? No, you can do it in rough, but when you do it in fair in your answer notebook, when you are writing the final answer, you should explain everything. You can do those tricks in rough pages, okay? You can do that, you can bring the product and all, you can do that. But while writing the final answer, I think you should explain everything. You should not leave anything behind. Okay. Sorry? Synthetic reagents. Okay, synthetic reagents, these... I think you are asking about organic reagents, right? So, I think SIRS notes are enough in that. SIR covers everything. Okay. How did you check your previous answers back? Whenever you did your practice? I used to tally it with SIR's answer, which SIR provides. PPY2 का solution आपको दे दिया। वहीं से वो आप tally कर सकते हैं answers. Okay. And I think you should not leave polymer chapter, because it creates a lot of difference. It is very important to cover this topic, and it is a high yielding chapter because there are direct questions from it. This year also there was a question on secondary and tertiary structure of proteins. So I think you can do that. And it is being repeated year after year. Okay. Wahi ghoom phir ke wahi aata hai. So I think you can do this. Any other question? For a person who has last studied during 12th or JEE preparation, how feasible is it to cover the syllabus in 5 months? I also studied it in JEE. You didn't study in college? No. I'm B.Tech, na? So I didn't study. So I think you can do this. You can cover it. When sir teaches you something, you go and when you go home, you should revise it. Okay. You should revise it then and there, because otherwise you will lag behind. Okay. Any other question? Sir, how we can perform
on questions on Turkey in our exam? No, it is not in our syllabus. That is not in our syllabus. I have seen that the previous questions are there. Questions on? No, no, no. Like steroids, steroids on steroids. Ski rides. Ski rides. Not in our syllabus. It is not in. I have seen that not in our syllabus it is included, but the questions are there from. The no, that question is question from spectroscopy. That is Bulatoni de Struart. Struart word is only means sun that there is no role of that Struart. Bulatoni de Struart having following a spectral data. How can you judge that this structure is not correct for the Bulatoni? So that is for that is based on your spectro knowledge, organic spectroscopy. It has nothing to do with steroids and any other knowledge, okay? You can easily solve it, that question. Okay. Apart from that, yeah. So then, especially when you are practicing an answer, I think for physical chemistry. So that means one is key, whatever I have to get the answer. When you practice, just to check whether I know the question or not. Another way is, let's write all the sentences and intro and everything. The first way takes hardly 2 minutes to solve the question. The second way takes around 10 minutes. I think when you are practicing, let's say you are practicing a question on quantum yield. So when you are writing first question on quantum yield, you should do it in the proper way, like you would write in the actual exam. But when you are doing second or third question, because you know the pattern, how are you are going to write. So second and third question, you can, do it in quick method, okay? You can do that. You can do that. You can do that, but you should know how to present your answer. That is the ultimate thing. When it comes to the compulsory questions like A, B, C, D, we are having first and fifth question. That's why it is compulsory. Of course it will get detected, because there was this question on I'm forgetting the name and I had not studied it. I think it was from bio and organic chemistry. Sorry, protein pe question tha na, paper 1 mein. Allotropic. Allosteric protein. Wo padha nahi tha sir. Allosteric protein. So that I left. Allosteric protein hemoglobin. Achha, maine padha nahi tha sir. Allosteric protein. Haan. To what to change karte hain? Haan, wo kata hoga fir wo question. Okay. Ho gaya. Aur koi? Any other question from paper 2, organic? Sir, you went on to getting 180s to 280s. So what changes you did in your these two attempts? See, in my first attempt when I got 180 around, my coaching finished in March, and I had not revised it. I had not revised properly, and I used to leave it till the end moment. So there was not enough revision. I did not do proper test series as well. So that was the difference. I did not solve many previous year questions, So I think that is the difference. Previous year questions plus test series. This is really important, apart from basic knowledge. Okay. Any other question? Haan, aap dekh sakte hain. Because if sir teaches you spectroscopy today, let's say, then you can go and you can solve spectroscopy question from 22 paper. You can solve. There were a lot of questions from spectroscopy. In fact, I solved my paper from the 8th question, because there were a lot of questions of spectroscopy, and these are high scoring. So you can do that. Any other question? So can you list out some of the points that you used to like
Okay. So for value addition, I think you should explain your mechanisms. For instance, in organic chemistry, you should explain your mechanisms and you should conclude your answer. Okay, for instance, if there is a question on making of bisphenol. So if you write that this is used in making polycarbonate, then you might get half or one mark extra. You can write that. You can should connect it. You should write its applications. You can write it. You can do value addition, small value addition. Any other question? सर जी एस भी कवर करना है ना एक बार जी एस का भी है ना आप बता रहे हैं ओके सो जी एस कर लेते हैं कवर हाँ ओके सो प्रीलिम्स एंड मेंस बोथ ओके सो आई थिंक फॉर जी एस यू शुड गो इन एन इंटीग्रेटेड अप्रोच प्रीलिम्स प्लस मेंस यू कांट लुक इट इन सेपरेट कंपार्टमेंट्स फॉर सोर्सेस आई थिंक यू शुड टेक एनी सोर्स फॉर a particular subject, any standard source, for instance, Lakshmikant for polity, old NCRTs for history, Spectrum for modern history, Shankar IAS book for environment. These are some standard sources. Take that and read it 10 times rather than reading 10 books. Okay. So you should do that. And you should revise a lot and solve previous year questions and test series. Again, previous year questions plus test series. Okay. You should do that. And regarding, I think, prelims, I think there should be more focus on your factual knowledge. Your factual knowledge. Because the syllabus for pre and mains is same, but the approach of studying changes. For prelims, it is more factual oriented, but for mains, it is more holistic. Okay. So, for prelims, I think you should ask me some questions or doubts. Because then I would be able to explain. If you have any doubt regarding prelims, anything you want to ask me. I think eliminations will still help. They will still help you in eliminating 2 to 3 options. They are still helping. I've seen the paper and they are still helping. But I think in the extreme case, practicing a lot of questions will give you an idea about how to judge the right option. Let's say if you have two options, you are finally settled with two options, two correct options. Then I think you can use your sixth sense to go for one option, and that will come from test series. I'm telling you, that will definitely come. And when you write a test series, not just write the paper, I think you should do its analysis also. Analysis is more important than just giving a test. You should do its analysis, read the explanation, and whatever you didn't know, you should underline it. Okay, that you should do. It is very important to do analysis of a paper. Okay, because that will give you an idea of what went wrong in that question, and आपने जो सोचा वो गलत क्यों सोचा, क्या सोच के आपने वो question option मारा और वो गलत क्यों हुआ, तो वहाँ से वो test series I think will give you a lot of experience regarding this. Okay. Any other question on prelims? कौन बोल रहे हैं ये कौन बोल रहे हैं ये तो कोई नहीं बोल रहे अच्छा नहीं एक्चुअली यू शुड बैलेंस योर स्टैटिक नॉलेज विद करंट व्हेन आई यूज्ड टू प्रिपेयर फॉर प्रीलिम्स आई यूज्ड टू डिवोट माय हाफ डे टू स्टैटिक एंड देन रेस्ट हाफ टू करंट आई यूज्ड टू डू दैट आई यूज्ड टू रीड द न्यूज़पेपर हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस एनी And I used to combine it with the magazines, okay, and PT365, which come, okay. You should combine it with that. But I think newspaper is non-avoidable. You should read that, okay.
No, no, I didn't used to make notes because it becomes too bulky. Okay. Because I think the summary of current affairs, I think that is what magazines are for. Okay. Magazines yahi to cheez kar rahe hain. You don't need to make separate notes for that. Any other question? नहीं सिर्फ केमिस्ट्री जी एस मैंने पूछा किया इसमें टफ क्या था इट वॉज अ फैक्चुअल क्वेश्चन ओके सो एनी अदर क्वेश्चन यू कैन गूगल इट ऑलवेज ओके You can always Google it and you can write any topic. For instance, piezoelectric effect was in news and you can write UPSC after it. Then it will give you concise explanation which is relevant to your exam rather than some research paper on physics or, okay? You can do that. Sir, shall I deviate something from our topic? Sir, when it comes to interview, they ask you about the chemistry related in-depth kind of knowledge? My engineering is in metallurgical and materials engineering, and there is a huge overlap between metallurgical engineering and chemistry. So they asked me on lithium-ion battery, and lithium was found in G&K. So they asked me extensively on that. Then they asked me on green hydrogen. ओके सो दे कैन आस्क यू ओके सो उसमें कोई इतना टेंशन की जरूरत नहीं इंटरव्यू हो जाएगा वो तो एनी अदर क्वेश्चन ऑन प्रीलिम्स ओके सो आई थिंक वी शुड हैड टू मेंस एंड आई थिंक द अप्रोच इज ए बिट डिफरेंट फॉर रीडिंग रिगार्डिंग मेंस यू शुड रीड एवरी टॉपिक फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ राइटिंग ए गुड इंट्रोडक्शन एंड बाय गुड इंट्रोडक्शन आई मीन a relevant data, recent happenings, or you should quote some report or some index. You should read every topic regarding that, from that approach, okay, for writing a good introduction. And then in body, I think you should divide it in at least two parts, at least I'm telling you. It can be divided in three parts also, depending on the demand of the question, okay. Because sometimes a question is very lengthy and they ask 3 to 4 things. So you will have to divide the body in 3 to 4. And then in conclusion, I think you should devote a paragraph of 2 to 3 sentences for it. And it should be constructive. It should reflect positive outcome. Because after conclusion, the examiner is going to award you marks. And that is your final impression. Okay, so it is very important to write a holistic conclusion, especially in ethics paper. Okay, so I think sources are by and large same. Sources pe koi doubt nahi hai na? Sources. Economics. I read Ramesh Singh, but I wouldn't recommend that book. I think you should take some coaching notes. Or I have heard that Nitin Singhania book, which has come. I think that is also good. You can do it from some coaching notes. Okay, you don't need to do Ramesh Singh. Sources pe koi doubt nahi hai na? Okay. So you should revise your sources 10 times. You know, a lot of times, not literally 10 times. And then you should practice. Practice a lot of questions. I think between prelims and mains, you should write at least 4 to 5 questions in UPSC style notebook daily. Okay, I think that is really important. And you should write at least 8 to 12 GS papers. And I wrote around 5 essay papers. So that you should do. And I think essay created a lot of difference this year. And essay is a bit philosophical also. So you'll have to practice a lot for that. So focus on essay, ethics, and optional for mains, because that is where the real difference lies. Sir, how do you prepare for philosophical essay? Philosophical essay. Just write it. Just take your pen and just write it. Yeah, no, there is no separate source for essay. I think your GS knowledge is going to be handy in that. Okay.
I think for a philosophical essay, you should try to include, try to inculcate yourself in that topic. You should feel it by heart. You should start it from a very, very immersive sense. You should write a good introduction. You should, but don't write another quote. You know, some people write another quote, and you can paraphrase that, but writing another quote in a quote-based topic, I think that is a bit redundant. And you just practice it. Can we start from self-made story? Sorry? Self-made story, which is not so popular. Anecdote. Yeah. Yeah, you can do that. Sure. You can do that, but it should be directly related to the topic. Okay, because that may backfire. इसीलिए बहुत से लोगों के 70-80 नंबर आए हैं ऐसे में, बहुत से लोगों के आए हैं, ठीक है ना. सो वो इसीलिए आता है, बिकॉज इट शुड बी डायरेक्टली रिलेटेड टू योर टॉपिक. ओके, आई यूज टू स्टार्ट विद अ सिंपल इंट्रोडक्शन, नॉट वेरी फैंसी. आई यूज टू स्टार्ट विद अ सिंपल इंट्रोडक्शन एंड यू आई यूज टू हिट द कोर ऑफ द टॉपिक एंड आई यूज टू एनालाइज इट फ्रॉम वेरियस डायमेंशंस, यू नो, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, कल्चरल, इंटरनेशनल, देयर आर लॉट ऑफ डायमेंशन, एथिकल. ओके, it will come through practice. It will be very difficult initially, but when you practice, and not just practice, you should get it evaluated from your friend or some expert. Okay, you should do that. You should get a second opinion, because khud mein to fir acha hi lagta hai na, bahut acha lagta hai. Any other question regarding when you get a basic knowledge? Okay, You can start. Like previous year questions. Yeah, you should start with previous year questions, or there are some websites, Insights or IS Baba. You can write questions from that. Okay. But try to, initially you will write it in half an hour, but I think gradually you will have to write a 15 marker in 12 minutes and a 10 marker in 8 minutes. You will have to bring it down. ओके, एंड फॉर एथिक्स आई थिंक उसका पेपर कंप्लीट करना बहुत मुश्किल हो जाता है. सो दैट विल नीड अ लॉट ऑफ प्रैक्टिस. ओके, दिस ईयर द क्वेश्चंस वर वेरी लेंथी, इवन 10 मार्कर्स वर वेरी लेंथी. ओके, एंड फॉर एथिक्स आई थिंक यू शुड सर्च ऑल द कीवर्ड्स. यू शुड मेक द नोट्स ऑफ एवरी कीवर्ड. फॉर इंस्टेंस, देर इज़ अ कीवर्ड नेम इमोशनल इंटेलिजेंस. यू शुड राइट इट्स डेफिनेशन एंड देन वन एग्जाम्पल. You should write at least one example, okay, in ethics, to get good marks. Any other question on mains, GS mains or ethics, essay? Okay. Okay. So I think that was my practice, my strategy. Thank you. That is all from my side. Thank you. Thank you, Nikesh Mohaya, for guiding the new students. Now, एक पॉइंट हम लोग के यहाँ पे इनका कहना था फर्स्ट अटेम्प्ट में मार्च हमारी कम आए क्योंकि मार्च में सिलेबस खत्म हुआ. अब देखिए एक और स्टूडेंट निरंजन कुमार है जिनका की मार्च में सिलेबस ही स्टार्ट हुआ था. मार्च में ये सोचे थे, जुलाई, हाँ मार्च में ये सोचे थे कि सिविल सर्विसेज का भी तैयारी करना चाहिए. जे जी असराय सेंटर की बात है, एक दिन शाम में 5 बजे शाम में शायद सट भी यही था, ऐसा ही सट काफी दिनों के लिए. और पहले जो है माइक आ गया, माइक तो है उसमें अरे भैया तो इसको क्या शो के लिए रखा है, अप्रैल फूल बनाने के लिए. तो अचानक से आ गए इस सिविल सर्विसेज का तैयारी करना है और हमको लगा नॉन सीरियस है. तो बताए कि कोल इंडिया में जो है डिप्टी डायरेक्टर है, डिप्टी मैनेजर हैं, जे एन यू में डेपुटेशन पे PhD करने आए हैं और सो एक अटेम्प्ट ही हमारे पास है. उस समय प्रीलिम्स अगस्त में हुआ था और उसी साल जो है
अगस्त में जुलाई में बैच स्टार्ट हुआ था, मेरे ख्याल से मई में स्टार्ट हो गया था। हाँ मई में स्टार्ट हो गया था, तो मई में स्टार्ट हुआ, उसके बाद जुलाई में ब्रेक दिया गया था वो प्री के लिए, उसके बाद फिर स्टार्ट हुआ। और फर्स्ट अटेम्प्ट में जो है उतने ही पढ़ाई से, उसमें दो तीन स्टूडेंट थे जिनका कि 250 प्लस आया था, और तुम्हारा हमारे ख्याल से 281 था। तो कहने का मतलब ये है कि रिवीजन आप अलग मत कीजिए, रिवीजन कोई नहीं होता। आप पूछ रहे थे आंसर राइटिंग कब से करना है, आज से करिए ना, आज से करिए। आप बोर्स मॉडल पढ़े हैं, 5 क्वेश्चन कीजिए, आप इंतज़ार क्यों कर रहे हैं कि अब 3 महीने सिलेबस ख़त्म, 2 महीने रिवीजन, वो तो पंचवर्षीय योजना हो जाएगा, अब तो गवर्नमेंट उसको भी बंद कर दी, यही को तो आप पंचवर्षीय योजना बनाइए। तो ये है, तो निरंजन कुमार सर, अब आप आइए, इनके 2-3 एक्सपेरिमेंट भी हैं। एक एक्सपेरिमेंट हम यूज भी करते हैं, वो PYQ वर्कबुक बना के सॉल्व करना, तो वो वाला एक्सपेरिमेंट अच्छा था, वो अभी भी हम यूज करते हैं वहाँ। मुझे लगता है आवाज़ चली जाएगी, अगर नहीं जा रही है तो माइक ले लेता हूँ। जा रही है आपको सुनाई दे रही है अच्छे से? सबसे पहले तो सर थैंक्स बुलाने के लिए, और थोड़ा कुछ एग्जांपल्स के साथ मैं आपको बताता हूँ। नितेश ने काफ़ी सारी चीज़ें बहुत एक्सटेंसिवली कवर की, तो मुझे लगता है कि आप लोग सब कुछ बहुत अच्छे से सीखे होंगे। मेरा चूँकि अब थोड़ा ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी एक्सपीरियंस हो गया, एग्ज़ाम के पहले भी एक्सपीरियंस हो गया, तो क्या है ना कि हमारी ब्यूरोक्रेसी में हमेशा इज अ सेंस ऑफ अर्जेंसी, कि मतलब ऑफिस सुबह सुबह हम पहुँचते हैं और पहुँचते के साथ काम स्टार्ट होता है, बॉसेस का कॉल आया कि भाई ये काम 10 मिनट में करके देना है, आधे घंटे में करके देना है, एक घंटे में करके देना है। आपने पहले कुछ नहीं कर रखा है, कौन करेगा नहीं करेगा कुछ पता नहीं है, आपके पास ये सारे चॉइसेस नहीं होते हैं कि अभी स्टाफ नहीं आया, अभी ये सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं है, आपको काम आधे घंटे में करके देना है, ठीक है। सो दिस इज़ ऑलवेज अ प्रिवेलेंट एटमोसफियर इन ब्यूरोक्रेसी जहाँ पर तुरंत काम करना होता है। यही अर्जेंसी एग्ज़ाम में भी रिक्वायर्ड है, क्योंकि आप वापस जा रहे हो ब्यूरोक्रेसी में, लेकिन यहाँ पे मैं देखता हूँ कि लोगों के अंदर अर्जेंसी की फीलिंग नहीं होती है, आराम आराम से काम करना है, ठीक है, आराम से पढ़ना है, आराम से करना है, इसलिए ऑफकोर्स थोड़ा समय भी लगता है। अपना एग्जांपल मैं सर ने ऑफकोर्स थोड़ा बताया, मैं पूरा बताता हूँ आपको। 2016 का जब एग्ज़ाम था तो प्रिलिम्स के जस्ट बाद, मतलब बीच में 2.5 महीने का समय था, 3 महीने का समय था, केमिस्ट्री मैंने उसी दौरान पढ़ा पूरा का पूरा पहली बार, मतलब IIT से मैं, मतलब ISM धनबाद से था, बाद में IIT हो गया ये, तो केमिस्ट्री मैंने कभी पढ़ा नहीं था, बस थोड़ा सा एक इंटरेस्ट है केमिस्ट्री से करना है। तो सर के पास, सर ने बताया कि सर के पास मैं आया केमिस्ट्री करना है, उस समय तक मुझे कुछ नहीं आता था, मैंने प्रिलिम्स के बाद केमिस्ट्री स्टार्ट करी, मेंस में 281 मार्क्स आए, ठीक है। ये 2016 की कहानी थी। वापस मन किया 2020 में एग्ज़ाम देने का, कोरोना का टाइम था, तो उसमें 535 रैंक आई, बट उस समय मैं आपको बताता हूँ कि केमिस्ट्री मैंने कब पढ़ा, सर को भी मैंने कभी नहीं बताया, ख़राब लगे मतलब सर। तो केमिस्ट्री मैंने पढ़ा था, जो बीच में 7 दिन का गैप होता है ना ऑप्शनल के लिए, पूरा का पूरा केमिस्ट्री मैंने 7 दिन में पढ़ा था, मार्क्स आई गॉट 275 सर, 274-275 मार्क्स है। ये मैं बस इसलिए आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपके मन में ये लग रहा है कि केमिस्ट्री कितना बड़ा है कितना छोटा है, और इन सारी चीज़ों के पीछे सबसे बड़ा जो फ़ायदा मैंने, मतलब किस चीज़ से मुझे फ़ायदा हुआ, आई वॉज सिंगल फोकस कि मुझे पढ़ना है तो क्या पढ़ना है, सर का नोट्स पढ़ना है। सर के नोट्स को मुझे लगता है कि जो मैंने पुरानी कॉपी बना रखी थी, एक एक कॉपी को नई नई, तो मुझे लगता है मैंने 100 बार पढ़ा होगा। अब आप पूछो 100 बार कैसे पढ़ सकते हैं, आज क्लास होती थी तो सर की क्लास 8 बजे ख़त्म हुई, मैं मान लो घर 9 बजे पहुंचा, तो पहुंचते के पास सबसे पहले कॉपी रिवाइज़ करी जो सर ने पढ़ाया, अगले दिन सुबह हुई मैं वापस कॉपी रिवाइज़ किया, सर की क्लास के पहले जब मैं ऑटो से बैठ के आ रहा हूँ 15 मिनट लग रहा है, उस समय भी कॉपी को रिवाइज़ किया, तो सर की क्लास के बाद अगले क्लास के बीच में 3 बार मैं रिवाइज़ कर लेता था। और चीज़ें क्योंकि अब मतलब ये क्या है, सेंस ऑफ अर्जेंसी है कि आपको अगर करना है तो एक ही बार में करना है। केमिस्ट्री आप जब क्या होता है कि हर दिन का ना 20 पेज का नोट्स बन जाएगा सर के क्लास के बाद, अगर आप छोड़ दोगे ना तो 5 दिन के अंदर 100 पेज हो गया, 10 दिन के अंदर 200 पेज, 500 पेज, आप पता है बैठ के ना कभी रिवाइज़ नहीं कर पाओगे। इससे बेहतर यही है कि आप जाओ कॉपी को पढ़ो, एक बार पढ़ो, दो बार पढ़ो, सर के पहले पास आ जाओ। इसी दौरान बीच में मैं क्या करता था कि प्रीवियस ईयर का मैंने, सर ने बोला स्पायरल बना लिया था पूरे पेपर का, पीछे का पेज खाली था, तो उसी बीच में आज की क्लास के बाद और कल की क्लास के पहले अगर सर ने कुछ टॉपिक पढ़ाया है उस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पिछले 20 साल में है तो मैं एक बार सारा क्वेश्चन पूरा उसको पेज को पलट लेता था, और कोई भी क्वेश्चन है तो मैं बनाने का ट्राई करता था, बना नहीं बना जो भी बात है,
और सर से उसी दिन अगले दिन सर से पूछ लेता सर ये क्वेश्चन सॉल्व कर दीजिए। बहुत सारे लोग सर कुछ लोग करते थे, बहुत से सर को थोड़ी इरिटेशन भी होती थी, हर दिन मैं पहुंच जाता था क्लास के बाद, बट आप कर सकते हो अगर आपको क्वालिफाई करना है तो। एंड सर इतना स्पेस बहुत अच्छे से देते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो केमिस्ट्री ऑप्शनल के लिए अब कुछ चीज़ें मैं पूछना चाह रहा था, जब 3 बजे मेरे दिमाग में आ रहा था। सबसे पहले कितने सारे लोग आप लोग मतलब BSc MSc से हो, कितने सारे लोग इंजीनियरिंग से हो, इंजीनियरिंग वाले कितने लोग हो? ओके, बाकी सारे BSc MSc है ना। अब आप इस क्लास में आके बैठ गए, इतना इंटरेस्ट अगर आपने दिखाया, मैं आपको एक चीज़ बहुत गारंटी कर सकता हूँ कि अगर आपको सिविल सर्विसेज क्वालिफाई करना है, आपके लिए केमिस्ट्री से बढ़िया ऑप्शनल हो नहीं सकता। आपको ये मत सोचना कि सर का मैं एडवर्टीजमेंट कर रहा हूँ। देखो सर ने जो किया, ऑफकोर्स सर ने कर रखा है, बहुत सारे लोग क्वालिफाई करे, ऐसा मैं अकेला नहीं हूँ, बहुत सारे लोग क्वालिफाई किए, बट मैं अपनी फीलिंग बता रहा हूँ कि अगर आपके अंदर इतना इंटरेस्ट है कि आप क्लास में आके बैठे, केमिस्ट्री आपको इतना स्पेस देता है कि आप कम से कम मेहनत में भी 275-280, अब जबकि अब तो 300 लोग ला रहे, मैं तो उतने मेहनत में बोल रहा हूँ जितना मैंने किया, उतने में आप 280 मार्क्स ला सकते हो। आप पता कर लो कितने सारे ऑप्शनल नॉन साइंस बैकग्राउंड के 280 नंबर ला रहे हैं इतने कम मेहनत में, आपको नहीं मिलेंगे लोग वैसे। तो मैं यही बोल रहा हूँ कि केमिस्ट्री को अगर आप स्ट्रेटजिकली हर दिन का, जैसे मैंने बताया कि आप सेंस ऑफ अर्जेंसी के साथ कि मुझे करना है, पढ़ना है और एग्ज़ाम देना है, मेंस देना है, सारी चीज़ें करनी है, तो उस लिहाज से आप केमिस्ट्री को बहुत अच्छे से चूज़ कर सकते हो। एंड इट गिव्स यू सीरियसली अ ट्रिमेंडस स्कोप टू इम्प्रूव योर मार्क्स इन द ऑप्शनल एग्ज़ाम, जो कि बाकी सारा ह्यूमैनिटीज़ का सब्जेक्ट नहीं देता है। आप ज्योग्राफी उठा लो, आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, आपको जो लेना है ले लो, आपको इतना समय लगेगा, मतलब वहाँ भी आपको समय देना पड़ेगा, प्लस वहाँ पे मार्क्स की गारंटी नहीं है। पता चला कि आप साइंस बैकग्राउंड के, वो बहुत अच्छा नहीं लिख पाए तो 200 नंबर आ गए। केमिस्ट्री में कितना भी खराब से खराब मेहनत करके जाओगे ना, 260-270 तो आना ही आना है, मतलब इतना तो कम से कम आपको आना ही आना है, 250 के नीचे तो आप नहीं जाओगे। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस अच्छे खासे सालों का हो गया है, मैंने आपको बताया कम पढ़ करके भी हो गया। इसके अलावा बैठे बैठे तो काफ़ी सारी चीज़ें दिमाग में आ रही थी, बट ठीक है, आप कुछ पूछना चाहो तो पूछ सकते हो। मतलब मेरा एक्सपीरियंस थोड़ा सा नीतीश से अलग होगा, काफ़ी दिन हो गए, मैंने बहुत सारे पेपर्स भी देखे, तो आप पूछ सकते हो कुछ। बताओ आपको अगर प्रीलिम्स के लिए क्वेश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं, मैं आपसे सुन रहा था आपकी सारी बातें, प्रीलिम्स में कुछ क्वेश्चन पूछ रहा, चाहे एक साइंस जो आप पूछ रहे थे ना, कोई पूछ रहे थे कि करंट अफेयर्स को कनेक्ट करते हैं कि नहीं करते हैं, जो क्या होता है एक माइंड सेट होता है, जब आप ऑप्शनल पेपर 1 के अंदर घुस गए ना एग्जाम देने के लिए, तो आपका पूरा दिमाग ना साइंस की तरफ, केमिस्ट्री की तरफ जा रहा है। तो ऐसा नहीं है कि टॉपिक क्वेश्चन आया तो उसके नीचे करंट अफेयर से कुछ ना कुछ रिलेटेड होगा, बट मैं सही बताऊं एक्चुअली प्रैक्टिकली क्या होता है ना, स्ट्राइक नहीं करता है, तो इसलिए वो जरूरी है कि नहीं जरूरी है के बारे में सोच ही नहीं सकते। मतलब जैसे निकल अकेडमी में आ गया, थोड़ा सा याद है, चलो आपने लिख दिया, बट वो स्ट्राइक नहीं करता, क्योंकि आपका माइंड सेट अलग होता है ना, पूरा एकदम फ्रेम अलग होता है। आप उस समय पूरी केमिस्ट्री में आपके दिमाग में पेपर 1 की सारी चीज़ें पहले पेपर में घूम रही है, जब आप दूसरे पेपर को लिख रहे हो तो दूसरे पेपर की चीज़ें घूम रही है, तो इसलिए क्या होता है कि वो आप कॉन्सेंट्रेट इतना ज़्यादा होते हो कि आपको मतलब आप कनेक्ट नहीं कर पाते। तो अगर आपको कुछ याद आए तो आप नो डाउट लिख सकते हो, हालांकि उसका समय भी नहीं होता है, स्पेस भी नहीं होता है, तो मुझे लगता है थोड़ा डिफिकल्ट है, बट स्टिल इफ़ यू कैन डू दैट आप कर सकते हो। और कुछ पूछना चाहो बताओ, कोई GS केमिस्ट्री कुछ भी पूछना चाहो तो आप, मैं बता सकता हूँ आपको। केमिस्ट्री के लिए मैंने बता दिया, मैंने आज तक इतनी बार 2 बार एग्ज़ाम दे दिया, दोनों बार क्वालिफाई किया, सर के नोट्स के अलावा मैंने एक भी बुक नहीं पढ़ी है। मैं सजेस्ट नहीं करूंगा आपको, नो डाउट सही बताया नीतीश ने कि आपको KL कपूर और ये सारी चीज़ें करनी चाहिए, अगर आपके पास समय है तो आप डेफिनेटली करो, लेकिन अगर आपके पास समय नहीं है, एटलीस्ट पहली बार में जब आप पहला बार कोर्स कंप्लीट करने के पीछे जा रहे हो, तो मैं बोलूँगा सबसे पहले सर के नोट से पूरा कोर्स कंप्लीट कर लो, उसके बाद आपके पास समय है, आपको और अच्छा करने का मन कर रहा है, वैल्यू एडिशन का मन कर रहा है, तो आप बुक उठा के पढ़ा लीजिए, बना लीजिए। लेकिन सर के नोट्स को छोड़ के अगर आप किसी पार्टिकुलर टॉपिक को सर ने पढ़ा रखा है, उसी टॉपिक से आप चाह रहे हो कि पहले मैं समझ लूँ या सर ने अच्छा नहीं पढ़ाया, तो ये आपका बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न है, मतलब बहुत बड़ा आप उसमें हो। तो मेरे हिसाब से तो सर का नोट सबसे पहले करना बहुत ज़रूरी है, और वहाँ से आपके 95% चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी। फिर आपके पास प्लस GS आपको पढ़ना होता है, हम साइंस वालों के लिए थोड़ा GS भी डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि हमारे पास बैकग्राउंड वगैरह नहीं होता है, तो वहाँ पे भी थोड़ा थोड़ा समय देना होता है। तो देखो मैंने तो एकदम क्लियर कट सामने सामने मेरा था कि मुझे क्या करना है, मैंने सर के नोट्स को 10 बार 20 बार 50 बार 100 बार जितनी बार पढ़ सकता था पढ़ा, और अल्टीमेटली मार्क्स ठीक ठाक है, 281-275, मतलब ठीक है, थोड़ा और मेहनत करता तो 290-300 आ जाते, बट इतना में ठीक है, मतलब इतना तो पहले तो इतना टारगेट करो, आप इतना कर लो उसके बाद और आगे बढ़ सकते हो, ऐसा तो नहीं है कि नहीं बढ़ सकते हैं। सर सर तो सर बता ही देता हूँ, बता दो कोई नहीं, हम तो कह रहे हैं एक बार और दे दो। देखो प्रिलिम्स के लिए पूछ रहे थे ना, तो चलो ठीक है, वैसे तो
मैं नहीं चाह रहा था, मैं बताता हूँ। चलो प्रीलिम्स के लिए आप पूछ रहे थे ना, डिफिकल्ट पेपर है, बहुत डिफिकल्ट पेपर था ना। तो इस बार मेरा, मैं ओबीसी से हूँ तो 35 ईयर एज है ना, लिमिट पता है आपको, तो 35 मैं हूँ। तो मैं इस बार एग्ज़ाम ऐसे ही सोचा कि चलो दे देता हूँ। मैं पता है दो बार ऐसे ही हुआ था, तो तीसरी बार मैंने सोचा मैं दे देता हूँ। तो प्रीलिम्स में अभी मेरे जोड़ के लगभग 110 नंबर के आसपास आ रहे हैं, बहुत वैरी कर रहा है, बट 105 से 115 के बीच में आ रहे हैं। तो फिर मैं आपको इस बार प्रीलिम्स की कहानी बताता हूँ। अब छुट्टी तो मुझे मिलना नहीं है, आई एम डिप्टी कमिश्नर, तो अभी बहुत सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी, बहुत सारे काम होते हैं, तो छुट्टी तो मिलना है नहीं। किसी तरह से लड़ करके हमने, मैंने अपने बॉसेस से बोल बोल करके मुझे 20 दिन की छुट्टी मिल गई। ठीक है, तो पढ़ा हुआ तो कुछ है नहीं, क्योंकि अब जब आप काम करते हो इतने, मतलब ऊपर आप 5-6 साल की नौकरी के बाद आपके पास काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है, तो समय एकदम नहीं मिलता है पढ़ने का। तो मैं ऐसा नहीं कि टच में हूँ, एकदम टच में नहीं हूँ, पूरी तरह से आउट ऑफ टच हो चुका था। लेकिन मन किया चलो प्रीलिम्स देना है, लास्ट अटेम्प्ट है, फॉर्म भर दिया था मैंने। तो फिर प्रीलिम्स की तैयारी मैंने स्टार्ट करी। कितने दिन पढ़ा? 20 दिन। कितने नंबर आ रहे हैं? लगभग 105 से 115 के बीच में आ रहे हैं। तो मैं फिर आपको ये बताना चाह रहा हूँ, जो मैं पहले ही बोल रहा था, कि देयर इज, आप हमेशा एक सेंस ऑफ अर्जेंसी डेवलप करो कि भाई मुझे ये काम करना है तो करना है। अभी आपका काम क्या है? पढ़ना, तो पढ़ो ना, मतलब अभी तो पढ़ना पड़ेगा। अगर अभी पढ़ने के साथ साथ कोई और भी आप काम कर रहे हो, तो इसका मतलब आप अपने आप को डिसीव कर रहे हो, जो आपको नहीं करना चाहिए। ठीक है ना, अगर आप अभी सिर्फ पढ़ रहे हो तो आपका काम सिर्फ पढ़ना होना चाहिए, और प्लस थोड़ा स्मार्टली, थोड़ा अच्छे तरीके से पढ़ने का सोचना चाहिए। ऐसा नहीं कि, मतलब मैं देखता हूँ बहुत सारे लोग, मतलब किसी के ऊपर कमेंट कोई ऐसा नहीं है, लोग 15-15 घंटा पढ़ते हैं, ठीक है, पास नहीं करते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा कि वो अच्छे से नहीं पढ़ रहे हैं, बट मैं ये बोल रहा हूँ कि अगर आप 8 घंटे भी पढ़ो ना, तो आप पढ़ने का मतलब पढ़ाई करना है। वो फिर नहीं कि आप बुक में, आपका, आपकी आंखें बुक को देख रही है और आपका दिमाग कहीं और घूम रहा है, दैट विल नॉट वर्क। मतलब एग्जाम्पल मैं ये दे रहा हूँ कि आप थोड़े समय में, अगर आपके पास टाइम कम है, स्टिल यू कैन डू दैट, और बहुत अच्छे तरीके से आप कर सकते हो। ऑप्शनल मैंने बताया, दूसरे अटेम्प्ट में मैंने 7 दिन के गैप में ऑप्शनल ख़त्म करना, मतलब सोचो कितना टेंशन में मैं रहा हूँगा, बट हाँ 275 नंबर वहाँ भी लेके आया मैं। और ऐसा नहीं कि रटा हुआ था, सारी चीज़ें भूल गया था, एकदम ब्लैंक। अब आज के डेट में वापस मैं ब्लैंक हूँ, इस बार मुझे मेंस लिखना पड़ेगा, मैं ब्लैंक हूँ। मतलब इस बार सर के पास मैं पहले आया हूँ कि थोड़ा मेहनत करना चाहता हूँ उसका, बट ये बोल रहा हूँ कि आप कर सकते हो, मतलब थोड़ा सा अर्जेंसी, सेंस ऑफ अर्जेंसी आप लेके आओ, चीज़ों को थोड़ा इवॉल्व करके अलग तरीके से करने की कोशिश करो। उनकी बातें आजकल YouTube में इतना सब कुछ, इतना फैल गया है, उनकी बातें मत सुनो। आप अपनी स्ट्रैटेजी इवॉल्व करो, डेवलप करो, और लोग कर रहे हैं अभी। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं पेपर बहुत टफ है, बहुत टफ है। 3-4 लोगों से मेरी बात हुई पुराने, जो लोग दे रहे हैं, एक दो, मतलब वो भाई सब लोग 100-110 नंबर ला रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि लोग नंबर नहीं ला रहे हैं, लोग नंबर ला रहे हैं। लोग बोल रहे हैं ना कट ऑफ 60 चला जाएगा पैसा, भाई नहीं जाएगा। बहुत सारे लोग हैं जो इवॉल्व कर रहे हैं और अच्छा कर रहे हैं। ठीक है, तो आप ये मत समझो कि आप इस एग्ज़ाम के लिए आप बैठे हो अगर आज के डेट में, तो आप सबसे टफेस्ट एग्ज़ाम के लिए कॉम्पीट कर रहे हो, और आपको उसी तरीके से इवॉल्व करना पड़ेगा। आप उस ट्रेडिशनल आउटलुक में, ट्रेडिशनल तरीके से थोड़ा सा पीछे रह सकते हो। ठीक है, तो इवॉल्व करना है। कैसे इवॉल्व करना है? आप खुद डिसाइड करो कि मुझे कैसे पढ़ना चाहिए, क्या क्वेश्चन पूछा, अल्टीमेट सोल्यूशन क्या है, क्वेश्चन देखना। ठीक है ना, बस यही है। आप कुछ पूछना चाहते हो पूछ लो, मतलब मैं तो बता ही दिया सब कुछ। बट हाँ, ये है कि आप बहुत अच्छी जगह पे हो, आप क्वालिफाई करने के लिए सही रास्ते पे हो। आप केमिस्ट्री ऑप्शन लो, मेरे हिसाब से तो मैं बोलूँगा एकदम लो। साइंस ऑप्शन की तरफ, अगर आपका साइंस का बैकग्राउंड है, आप केमिस्ट्री ऑप्शन आपको चूज़ करना चाहिए, ये आपको नंबर देगा अगर आप अच्छे से पढ़ोगे। ओके, इफ एनीवन वांट टू आस्क एनी क्वेश्चन, आई एम रेडी, अदरवाइज आई एम डन। पूछो कुछ पूछना। बीस दिन में प्रीलिम्स कैसे हुआ? मैंने बोला ना कि उस तरीके से पढ़ना है, मैं बता पहले से पढ़ा हुआ। नहीं सर, पहले से देखो, हाँ एग्जैक्टली देखो मैं बताता हूँ। हाँ, इसके पीछे भी एकदम ऑनेस्टली अपना फीडबैक देता हूँ, सर ने बोला ना पहले से पढ़ा हुआ है, ऑनेस्टली फीडबैक देता हूँ कि दो पिछली बार जब एग्ज़ाम क्वालिफाई हुआ, तो इस बीच में मैंने थोड़ा भी नहीं पढ़ा, ये तो पक्का है। बट हाँ, चीज़ें थोड़ी थोड़ी याद थी, लेकिन इस बार मैं बताऊँ आपको, मैं पेपर जो एनालाइज़ किया, एक्चुअली क्या हुआ, 20 दिन समय था, तो मैंने 5 दिन तो पूरी स्ट्रैटेजी के ऊपर दी कि मुझे करना क्या है। समय तो था नहीं, तो मैंने पिछले 2-3 साल का पेपर जो आउट ऑफ टच हो गया था मैंने देखा, तो बहुत सारी चीज़ों का ना सिग्निफिकेंस बहुत कम हो गया है। जैसे मॉडर्न हिस्ट्री था ना, बहुत कम क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो आप विश्वास करोगे, मैंने मॉडर्न हिस्ट्री इस बार लिटरली एक दो क्रैश, आजकल वीडियो आने लगी, क्रैश कोर्स, मैराथन कोर्स आने लग गया है, तो 10 घंटे की किसी की वीडियो, शायद प्रतीक नायसर किसी की होगी, मुझे पता नहीं है, उसको मैंने देख लिया। और उतने पे मैं ये सोच लिया कि देखो यार, एक दो क्वेश्चन मॉडर्न हिस्ट्री के पूछे जाएंगे, एक दो छोड़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन एट द सेम टाइम बहुत सारी चीज़ों के ऊपर ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे थे, जैसे आपके इन्वायरमेंट, बायोडाइवर्सिटी, साइंस एंड टेक। तो इस तरीके से, मतलब पैटर्न देखो, आप जो भी पैटर्न है ना, उस पैटर्न के ऊपर आपको ढलना पड़ेगा।
अगर आप ये सोच रहे हो कि नहीं मुझे तो एकदम मॉडर्न हिस्ट्री स्पेक्ट्रम को रट के जाना है, एक एक लाइन रटना है, उसमें बहुत समय लगेंगे, वो गलत स्ट्रेटजी हो जाएगी। सर ने एकदम सही बोला। अभी बताना कि जो आपके जो छोटे छोटे टॉपिक्स केमिस्ट्री के हैं या जिस टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, देखो ऐसा नहीं कि यूपीएससी बहुत एब्रप्टली चेंज कर लेती है अपने आप को। भाई ब्यूरोक्रेसी, आप समझो ब्यूरोक्रेसी इतनी फ्लेक्सिबल नहीं होती है कि चीज़ें बहुत जल्दी चेंज हो जाए। हमारे यहाँ भी कोई भी चीज़ों को चेंज करने में एक बहुत बड़ा परमिशन लोग पूरी फाइल मूव होती है, सब लोग अपना अपना अप्रूवल देते हैं, अपने कमेंट्स देते हैं, तो ब्यूरोक्रेसी तुरंत चेंज नहीं होती है। तो यूपीएससी अगर मान लो अगले पिछले 2-3 सालों में कुछ किया यूपीएससी ने, तो वो चीज़ आपके टाइम में ही एकाएक चेंज हो जाएगी, ऐसा नहीं होगा। पिछले बार भी 7 क्वेश्चन उन्होंने 1 पेयर 2 पेयर वाले पूछे थे ना, तो उन्होंने बता तो दिया था कि ऐसे क्वेश्चन भी बनते हैं, उसके पहले हम जानते भी नहीं थे ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। इस बार उन्होंने ज़्यादा क्वेश्चन दे दिए। उन्होंने क्या किया होगा, पिछले साल का जितने सारे कैंडिडेट्स है उसका पूरा डाटा एनालाइज कर लिया, डाटा एनालाइज करके उनको पता चला कि ये 7 क्वेश्चन को लोगों ने अटैम्प्ट ही नहीं किया है, या जितने लोगों ने अटैम्प्ट किया गलती किया है, यूपीएससी को मिल गया कि उनको क्या करना है। उन्होंने उसी के 7 क्वेश्चन को 48 क्वेश्चन में कन्वर्ट कर दिया, है ना। तो मतलब ये है कि यूपीएससी कुछ भी कर रही है, बहुत रेशनल बॉडी है। आप देखो क्वेश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं, चाहे प्रीलिम्स हो, चाहे मेंस हो, चाहे ऑप्शनल, कुछ भी हो, आप उन सारी चीज़ों को थोड़ा पहले टाइम दो एनालाइज करने में। एक बार जब आपने एनालाइज कर लिया उसके बाद आप मेहनत करो। तो यही था, बहुत सारी चीज़ें मैंने जो पिछले साल तक मैं पढ़ता था इस बार पढ़ा ही नहीं, जहाँ से मुझे समय बचा और उस समय को मैंने यूटिलाइज किया। किस चीज़ में, एलिमिनेशन बात करी थी, ठीक है, सबसे शुरुआत में बात हुई थी एलिमिनेशन, तो एलिमिनेशन टेक्निक का भी मैंने बहुत सारे वीडियो देख लिया। उसके अलावा मैंने खुद से अपना कुछ कुछ स्टैटिस्टिक्स वगैरह के ऊपर काम किया था, तो मतलब बहुत रिडिकुलस सुनने में लगेगा, बट ये सारी चीज़ें इसलिए क्योंकि आप देखो, मैं बोला थोड़ा सा डिफरेंट रहने की कोशिश करते हैं। पिछले 10 साल का ना मैंने यूपीएससी का जो ऑफिशियल आंसर की है उसका एनालाइज किया कि यूपीएससी के ABCD के ऑप्शन होते हैं, तो कौन से ऑप्शनल ज़्यादा होते हैं, मतलब बस इट वॉज जस्ट रिसर्च, कि मैं 2 दिन में रिसर्च कर रहा हूँ, ठीक है, जानने के लिए, क्योंकि माइंडसेट पता चले ना पीछे का माइंडसेट क्या है। मतलब किसी भी चीज़ का, कोई भी बड़ा काम हो रहा है, उसके पीछे कुछ ना कुछ फिलॉसफी होगी, लोग कुछ ना कुछ कर रहे होंगे, बहुत सारे लोग अटैच है, तो देयर मस्ट बी सम कॉन्क्रीट फिलॉसफी अबाउट उसके पीछे, है ना। थोड़ा मोड़ा समझने की आप कोशिश करो। तो मैंने जस्ट पिछले 10 साल का पेपर एनालाइज किया, तो मुझे पता चला ABCD ऑप्शनल में, आप बताओ सबसे कॉमन ऑप्शनल क्या रहता होगा, आपको क्या लगता है, ABC या D? बी इज़ द मोस्ट कॉमन ऑप्शन, ठीक है। सी का कन्फ्यूजन लोगों के अंदर रहता है, मेरे मन में भी पहले यही था, सी सबसे ज़्यादा होता है, बट बी इज़ द मोस्ट कॉमन ऑप्शनल, ठीक है ना। पिछले 10 साल का मैं बता रहा हूँ, डाटा ड्रिवन, ऐसा नहीं अपने मन से कुछ नहीं बोल रहा है। पिछले साल जो 7 क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछे थे 1 पेयर 2 पेयर वाले में, पता है आपको 5 क्वेश्चन का आंसर ओनली 2 पेयर था। मतलब ये सारी चीज़ें मैं बोल रहा हूँ कि आपको पहले पता होना चाहिए ताकि आप फिलॉसफी को समझो। यही सारी चीज़ें GS में भी है, ऑप्शनल में, हर जगह पर यही है। मैं बोल रहा हूँ कि इस तरह की चीज़ों के पीछे आप दिमाग लगा के थोड़ी फिलॉसफी समझने की कोशिश करो। सिर्फ पढ़ करके मैं बुक पढ़ ले रहा हूँ स्पेक्ट्रम के बजाय, मॉडर्न हिस्ट्री की 5 बुक कंप्लीट कर ली और सारी चीज़ें, सारे न्यूज़पेपर पढ़ लिया, सारा कुछ कर लिया, भाई आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा इसकी कोई गारंटी नहीं। यू हैव टू बी स्मार्ट। आप UPSC का अपना नोटिफिकेशन देखो, वो क्या लिखते हैं इंटरव्यू के लिए, वो लिखते हैं कि हमें नॉलेज चेक नहीं करना है, हम पर्सनैलिटी चेक कर रहे हैं, एकदम 101% करेक्ट बोलते हैं वो। उनको पर्सनैलिटी चेक करना है, उनको नॉलेज चेक नहीं करना है, क्योंकि वो आप प्रीलिम्स और मेंस देके गए हुए हो, ठीक है ना। तो ये UPSC भाई पिछले 10 सालों से अगर नोटिफिकेशन में लिख रही है, कुछ तो सोच के लिख रही होगी ना। एक और एग्जांपल आपको देता हूँ, अभी लास्ट ईयर कोरोना के टाइम में एक्स्ट्रा अटेम्प्ट की बात हुई थी, ठीक है, मामला वो सुप्रीम कोर्ट में पहुँचा, तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप कुछ कुछ मांगा जवाब, ASG मतलब आप पढ़े हो, सॉलिसिटर जनरल होते हैं उसके, उनके उनके जो वो होते हैं वो एडिशनल सॉलिसिटर जनरल होते हैं। एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ने जा करके सुप्रीम कोर्ट में ये बोला कि प्रिलिम्स के एग्ज़ाम के लिए 1 महीने का प्रिपरेशन का रिक्वायरमेंट है, ठीक है, इट्स अ बोल्ड स्टेटमेंट UPSC की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में, ये बहुत ही बोल्ड स्टेटमेंट है। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोला है प्रूफ करके दिखाओ, जो कि सुप्रीम कोर्ट बोल सकती है, तो UPSC को प्रूफ करना पड़ेगा, ये प्रूफ करना पड़ेगा ना भाई, वहाँ पे तो होता है, कोई भी स्टेटमेंट किसी भी कोर्ट में गलत नहीं बोल सकते हो। तो अगर ASG मतलब UPSC सुप्रीम कोर्ट में जाके ये बोल रही है कि प्रिलिम्स के एग्ज़ाम के लिए 1 महीने की ज़रूरत है, तो यार कुछ तो लॉजिक लगाया होगा ना, अपने मन से तो नहीं बोल दिया ना। मैं ये नहीं बोल रहा कि एग्जैक्टली 1 महीने चाहिए, लेकिन मैं ये बोल रहा हूँ कि इसका मतलब है कि उनका माइंडसेट थोड़ा अलग है। वो जो क्वेश्चन जिस तरीके से चेक कर रहे हैं, वो ये चाह रहे हैं कि यहाँ पे हमें कोर नॉलेज के बजाय कुछ और भी चीज़ें चेक करूँ, जो हम लोग जब तैयारी करते हैं ना नहीं सोचते हैं। मैं आपको बस ये बताना चाह रहा हूँ कि ठीक है, समय रिक्वायरमेंट है, आप पूरी सारी चीज़ें पढ़ो। मैं नहीं बोलता 1 महीने में हो जाएगा, मैं नहीं बोलता 15 दिन में हो जाएगा, 6 महीने में हो जाएगा, बट इसकी भी तो गारंटी नहीं है, लोग 4-4 साल पढ़ के भी नहीं निकाल रहे। तो मैं आपका बस थोड़ा सा उधर ले जाना चाह रहा हूँ इंक्लिनेशन, कि अगर आप स्मार्टली थोड़ा पढ़ोगे, इन सारी चीज़ों को ध्यान में रख के पढ़ोगे, तो आप डेफिनेटली क्वालिफाई करोगे, ठीक है। 15 दिन में एग्ज़ाम नहीं हो सकता, 1 महीने में नहीं हो सकता, ऑफकोर्स मेरा बैकग्राउंड नो डाउट काम करेगा, बट हाँ स्मार्टली अगर आप करोगे तो बाकी सारे लोगों से आगे बढ़ जाओगे।
ठीक है, तो बस यही था। तो सर की बात से मैं एग्री हूँ भाई, बैकग्राउंड तो है। तो आपने बीच में एक चीज़ बोली था कि तो 5 days for making strategy, हाँ, तो उसी में मैं पूछना स्ट्रेटजी। देखो क्या है कि अब फिर से मैं बताता हूँ, 2016 जब मैं क्वालिफाई किया तो उस तरह की चीज़ें बताता हूँ कि कोई ज़्यादा बढ़िया कंपैरिजन होगा। तो उस समय मैंने क्या बोला, केमिस्ट्री के लिए मैं एक बार जाने के बाद रिवाइज करता था, सुबह रिवाइज करता था, शाम को रिवाइज करता था। तो भाई जीएस पढ़ने का समय कम मिलता था, बात एकदम सही है, जीएस पढ़ने का लिटरली मुझे समय ही नहीं मिलता था, ठीक है। तो जीएस पढ़ने का समय नहीं मिलता था, तो उस समय मैंने क्या किया था, फिर वही सारी चीज़ें कि यूपीएससी कैसे क्वेश्चन, मतलब बहुत ही कम पढ़ के मैं जा पाता था, क्योंकि जी अब केमिस्ट्री के लिए नंबर 275 ऐसा भी नहीं था कि आसान तरीके से आ गया, सर के नोट्स एग्जॉस्टिव नोट्स हैं, इतनी सारी चीज़ें होती है, रिवाइज़ करना भी ऐसा आसान काम नहीं है कि सर ने पढ़ा दिया मैं 5 मिनट में रिवाइज़ कर लिया। सर के 2 घंटे के पढ़ाए हुए नोट्स को आप 4 घंटे में रिवाइज़ कर पाओगे सही से ग्रैस्प करते हुए, ठीक है। तो ये स्ट्रेटजी जो मैं बोल रहा हूँ कि आपको एग्ज़ाम के बाद या प्रीलिम, वो बेसिकली पेपर को देखना है, और एक बार नहीं 100 बार पेपर को देखना है। मैंने क्या बोला कि क्वेश्चन वाला मैंने स्पायरल बना लिया था, हर दिन मैं पेपर को पलटता था कि सर ने पढ़ाया उससे कुछ क्वेश्चन है कि नहीं है। तो इस दौरान मैंने 20 साल के पिछले साल के क्वेश्चन को कम से कम 50 बार तो देख लिया होगा ना। मुझे याद था कि 2016 में, 2015 में, 2014 में ये सारे क्वेश्चन पूछे गए, एकदम रट गया था दिमाग में, क्योंकि मैंने 100 बार उसको पलट लिए थे, ठीक है। तो इससे क्या होता है, आपको पता चल जाता है कि टॉपिक किसके ऊपर यूपीएससी का फोकस है, किसके ऊपर फोकस नहीं है। जिसके ऊपर फोकस नहीं है उसके ऊपर आप भी अपना थोड़ा फोकस कम रखो, जिसके ऊपर फोकस ज़्यादा है उसके ऊपर आप भी अपना फोकस ज़्यादा रखो। इसी स्ट्रेटजी की मैं बात कर रहा हूँ, प्लस आपकी स्ट्रेटजी खुद की स्ट्रेटजी होगी, वो मेरे बोलने से, या आपको बस एक ही चीज़ फील करना है, सेंस ऑफ अर्जेंसी, मैं पढ़ रहा हूँ एग्ज़ाम निकालने के लिए, समय वेस्ट करने के लिए नहीं, बस यही फील करना है आपको। और आप सही जगह पे हो ये विश्वास भी रखना है, जिसके पास भी हो, जहाँ से भी पढ़ रहे हो, वो सही पढ़ा रहा है विश्वास रखना है। आपको देना है, मेंस देना है आपको, तो नहीं पहली बार तो देखो जब आप मेंस दोगे ना, तो मेरे हिसाब से तो एग्जॉस्टिवली जैसे आपको बताया ना, उसी तरीके से जो भी सोर्सेस आपको बताए गए आप उन सारे सोर्सेस को पहले फॉलो करो, सोर्सेस को पहले पढ़ लो पूरा, ठीक है। पढ़ने का मतलब रटा तो दिमाग में नहीं जाएगा, अब उसको रटने के लिए, उन सारी चीज़ों को ग्रास्प करने के लिए अपनी स्ट्रेटजी बनाओ कि मैं कैसे याद रख सकता हूँ उसको। अब इतनी मोटी बुक है मान लो, तो उस सारी मोटी बुक का एक एक लाइन आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उसका मैक्सिमम मैं अपने साथ कैसे याद रख सकता हूँ उसके लिए स्ट्रैटजी बनाओ, ठीक है। किसी स्टोरी से कनेक्ट कर दो। एक और छोटा सा एग्जांपल, 2016 की कहानी बताता हूँ। एग्जांपल एथिक्स में बहुत होता है, उस समय भी चलता था, एग्जांपल देने पड़ेंगे एथिक्स में, एग्जांपल रटाई याद तो रहता नहीं है, भूल जाते हैं एग्जांपल। तो मैंने एग्जांपल क्या रटा था, अभी सर बताया नहीं था, तो जहाँ पे मैं रहता था सर का कोचिंग जाता था, ठीक है, तो 3-4 किलोमीटर का रास्ता था, तो मैं ऑटो से जाता था, तो अपने घर से उतरते के साथ सर के कोचिंग में जाना और वापस घर लौटना, हर छोटी छोटी चीज़ों से मैंने ना एक एग्जांपल अटैच कर दिया था, कि अगर सर से निकला ऑटो तो ऑटो पे मैंने एक एग्जांपल दे दिया था कि भाई ऑटो पे मान लो कोई चला रहा है, ऑटो जस्ट आगे बढ़ा तो मैंने वो एग्जांपल, मुझे अभी भी याद है, मैं सोचो उस समय याद किया था, अभी भी याद है कि कोई धक्का लग गया आदमी वो है, तो बहुत सारे लोग फोटो खींच रहे हैं, बहुत सारे लोग उसकी हेल्प कर रहे हैं, तो गुड समारिटन का वहाँ पे मैंने एग्जांपल अटैच कर दिया था। आगे बढ़ा तो कोई बिल्डिंग, कुछ इंस्टीट्यूशन या कॉलेज आया, तो कॉलेज के साथ मैंने एग्जांपल अटैच कर दिया था। इससे क्या होता है कि आप दिमाग बहुत जल्दी दौड़ा पाते हो, और आपको एग्जांपल या इस तरह की चीज़ों को आप अपनी अपना मेमोरी पावर बढ़ा लेते हो। तो ऐसे करके मैंने बहुत छोटी छोटी चीज़ें, मतलब मैं बोला आपको खुद ही इवॉल्व करना पड़ेगा, कोई आपकी ज़्यादा हेल्प नहीं कर सकता स्ट्रेटजी के लिए, आप खुद ही इवॉल्व करो। बट ऐसे करके मैंने इथिक्स के 200 एग्जांपल रट लिए थे। अब सोचो कि रास्ता, अगर आपको आपको यहाँ से अपने घर का रास्ता दिमाग में दौड़ाना हो, तो मुझे लगता है फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में आप दिमाग दौड़ जाएगा आपका कि भाई यहाँ से वहाँ घर पहुँच गया। तो इस दौरान 5 एग्जांपल तो आपकी कॉपी में ऐसे ही आ गए। तो ऐसे करके मैंने कुछ कुछ मतलब बताया, कुछ आपको अलग करना पड़ेगा, और हो सकता है, मैं तो बहुत सारे लोग निकाल दें, सेंस ऑफ अर्जेंसी लानी है, ऑनेस्ट रहना है, जिनसे पढ़ रहे हो उनके ऊपर विश्वास रखना है, और ऑनेस्ट खुद से रहना है कि मैं पढ़ रहा हूँ तो पढ़ रहा हूँ, समय वेस्ट नहीं कर रहा हूँ। अच्छा, ये 2-4 चीज़ें हैं, बाकी लोग क्वालिफाई तो कर ही रहे, थोड़ा मेहनत आप अच्छा करो तो अच्छा रैंक लागो, नो डाउट, ठीक है ना। जी काफ़ी बोल लिया, थैंक यू सर, ठीक है, थैंक यू। काफ़ी लोग, दो दो स्टूडेंट अच्छे रैंक, ठीक, आपको अप्रोच स्ट्रेटेजी बता दिए हैं, बट पहले आपको कोर नॉलेज होना चाहिए। साइंस इसमें है, साइंस इज ए स्टैटिक सब्जेक्ट, ठीक,
साइंस में आप कह रहे थे करंट अफेयर, वहाँ हाइजेनबर्ग ही याद आ जाए, हाइजेनबर्ग ही 2 बजे याद आते हैं, तब तक 12:30 बजे उनका काम ख़त्म हो जाता है, तो हाइजेनबर्ग ही 2 बजे याद आते हैं। तो इसमें देखिए अप्रोच फर्स्ट पेपर में जो अभी दे रहे हैं या जो बाद में देने वाले, फर्स्ट पेपर में जो अप्रोच रखी है वो 2 पॉइंट अप्रोच रखी है। पहला ये है कि छोटे टॉपिक जो होते हैं उनको हम इग्नोर कर देते हैं, अगर उनका सम्मान करें ठीक, तो आजकल डेमोक्रेसी में भी उनका सम्मान होता है। हाँ, वो जो है मिडिल क्लास के वोट से ही सरकार बनती है, अडानी से नहीं बनता। तो छोटे टॉपिक का इम्पोर्टेंस हमेशा होता है। तो छोटे टॉपिक में जैसे लिक्विड स्टेट हो गया, सॉलिड स्टेट हो गया, गैसियस स्टेट है, फेज इक्विलिब्रिया है, फोटोकेमिस्ट्री है, फिर आपका सरफेस केमिस्ट्री है, लेंथेनाइड है, 13 में से 7 टॉपिक छोटे हैं। और इनको हम कहें तो अगर सेंस ऑफ अर्जेंसी वाली बात, तो अगर सेंस ऑफ अर्जेंसी है तो 1 दिन में ये टॉपिक ख़त्म हो सकते हैं, 6 घंटे में अच्छे से। और इनका कंट्रीब्यूशन बता दें तो 100 से 150 है। एक साल ऐसा है शायद 17 या 16 जिसमें कि 170 नंबर कंट्रीब्यूशन है इनका, और 170 नंबर आपका 6 दिन में आ रहा है, 6 दिन का मात्र पढ़ाई, 6 घंटे, और अच्छे से आप इसमें कर सकते हैं। तो पहला चीज़ तो ये है। दूसरा चीज़ अब बड़े टॉपिक्स है, इन छोटे टॉपिक में 2 टॉपिक ऐसा है जिसका कि कंपलसरी में भी कंट्रीब्यूशन है। पहला टॉपिक आपका है सॉलिड स्टेट, दूसरा टॉपिक है गैसियस स्टेट, जिससे कि कंपलसरी में भी आता है। फिर आपका एटॉमिक स्ट्रक्चर, केमिकल बॉन्डिंग, ये हो गए। थर्मो इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो तो बोझ बन चुका है अब, इलेक्ट्रो, केमिकल काइनेटिक्स, कोऑर्डिनेशन, पी ब्लॉक एलिमेंट, ठीक, ये आपका जो है बड़े टॉपिक्स में आते हैं। बड़े टॉपिक्स में एटॉमिक स्ट्रक्चर, केमिकल बॉन्डिंग और थर्मोडाइनमिक्स, ये 3 टॉपिक हैं, इनसे कंपलसरी भी आता है। तो इन पे ज़्यादा टाइम देना है, क्योंकि वो तो 6-3 में हो गए, अब इन पे ज़्यादा टाइम देना है क्योंकि कंपलसरी भी आता है। और इनमें राइटिंग अप्रोच भी देखना है, इन्हीं में राइटिंग अप्रोच देखना है। राइटिंग अप्रोच आप छोटे टॉपिक में बहुत ज़्यादा आप डाइवर्सिफाई नहीं हो सकते, बट छोटे टॉपिक में कभी कभी फर्स्ट लॉ में हमको सेकंड लॉ का भी रेफरेंस देना पड़ जाता है, जो आप राइटिंग अप्रोच की बात कर रहे थे। साइंस क्या है? साइंस लिंकिंग है। साइंस क्या है? लिंक है। आप ऑर्गेनिक में मेजर प्रोडक्ट, माइनर प्रोडक्ट बना है, आप उसको कहाँ से करेंगे? दिस इंटरमीडिएट इज स्टेबल, स्टेबल इंटरमीडिएट से कौन क्यों मेजर प्रोडक्ट बनता है? तो इंटरमीडिएट इज स्टेबल, सो एक्टिवेशन एनर्जी फॉर फॉर्मेशन इज लेस। इफ एक्टिवेशन एनर्जी इज लेस देन अकॉर्डिंग टू आर्नियस इक्वेशन, के इज इक्वल टू ए एक्सपोनेंट माइनस ए बाई आर टी, सो रेट कॉन्स्टेंट विल बी हाई। अकॉर्डिंग टू थियोरी ऑफ पैरेलल रिएक्शन एमंग दी प्रोडक्ट्स, दैट प्रोडक्ट हुज रेट कॉन्स्टेंट ऑफ फॉर्मेशन इज हाई will be fractionally more potent, so A is the major product। अब आप पेपर 1 को लिंक कर दिए पेपर 2 से, अब वो समझ लेगा कि यही IAS बन सकता है। कोई ना कोई मनरेगा सोचा होगा ना, IAS ही होगा ना भाई, डेवलपमेंट प्रोग्राम को लिंक कर दिया कहाँ से, गरीबी हटाओ से। ऐसे था कि 5-5 किलो चावल सबको दे दो आराम से बैठ के खाने के लिए, वो क्या सोचा कि भाई सामान भी बनेगा, रोड भी बनेगा, एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगा, खाएगा भी। तो वो केमिस्ट्री वाला ही IAS होगा, रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ रहा होगा, ठीक, वो रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ रहा होगा। तो हमको क्या है कि राइटिंग अप्रोच जो बार बार बातें हैं उसमें वैल्यू एडिशन, तो वैल्यू एडिशन में आपका यही चीज आता है और वो एकुमुलेट होता है सब में एकुमुलेट। जैसे जैसे हम टॉपिक्स को पढ़ते जाते हैं हमारे पास नॉलेज आता जाता है। थर्मोडाइनमिक्स का लिंक केमिकल काइनेटिक्स से है, केमिकल काइनेटिक्स का लिंक इलेक्ट्रो से भी है। तो ये सारा लिंकिंग जो है ये आपके बड़े टॉपिक में आता है, ठीक।
और इसलिए बड़े टॉपिक और छोटे टॉपिक में हम सेपरेट करेंगे। अब आपका जो बड़े टॉपिक से जो कंट्रीब्यूशन है वो आप 100 नंबर अगर मिनिमम छोटे टॉपिक से आ रहा है, अच्छे रिप्रेजेंटेशन के साथ आपको 70 आ रहा है, बड़े टॉपिक में 150 का आप अटेम्प्ट किए हैं, 50% भी नंबर आएगा तो आपको 145 हो जाता है। और अभी आप 3 साल में पेपर 1 का मार्क्स देख लीजिए, जो भी नॉर्मल स्टूडेंट हैं जो नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर पे रहते हैं तो उनका 140 से 148 के बीच में सबका है, हम आपको 50 मार्कशीट दे देंगे पिछले 3 साल। इसी में एकाध दो जो हायर टेम्परेचर पे हैं उनका 158 भी है, एकाध दो जो लोअर टेम्परेचर पे है 105 भी है। बट जो अगर स्टैटिक्स के टर्म में अगर मीन मेडियन मोड में देखें तो मोड वैल्यू जो है वो 145 से 148 के बीच में है नंबर। तो आप इस तरह से डिवाइड करिए, ठीक। सेकेंड पेपर इंटरलिंक्ड है, उसमें आप कहीं भी डेविएट नहीं हो सकते, बट छोटे टॉपिक्स इसमें भी हैं, लाइक पॉलीमर का बिहेवियर बड़ा इरेटिक है, आपको हम मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन मिल जाएगा आपको। पॉलीमर एज हाई एज 65 का आ रहा है, एज लो एज 10 मार्क्स का आ रहा है, ऐसे टॉपिक में ध्यान रखिए जिसका इरेटिक बिहेवियर है, क्योंकि कभी कभी डुबाने में इनका रोल बड़ा शानदार होता है, ठीक। आप पॉलीमर तो देख लिए कि अरे 3 साल से तो 10 नंबर का आ रहा है, अगले साल 65 नंबर का आ गया, आप तो छोड़ के गए, बस वो आपको एक बार फिर ढूंढवा देगा 4 में 1 सही। और आजकल प्री जो है बड़ा टफ हो गया है, ठीक, और बड़ा इरेटिक बिहेवियर हो गया है प्री का। तो रीएजेंट है, रीएजेंट के बारे में कोई पूछ रहे थे, उसको हम इरेटिक टॉपिक में ही माने, बट रीएजेंट का रिलेशन एडिशन रिएक्शन से, आजकल जैसे कहते हैं एडिशन रिएक्शन से तो कम आ रहा है, तो रीएजेंट से तो आ रहा है, दोनों मिलाकर 65 नंबर आना है, चाहे 10 ये आ जाए 55 हो जाए, 40 ये आ जाए 25 ये आ जाए। रीअरेंजमेंट का लिंक रिएक्शन SN1 SN2 से, तो ये सारा चीज हम लोग यहाँ BSc नहीं पढ़ते, हम लोग यहाँ MSc नहीं पढ़ते, वो हम करवा भी नहीं सकते और उसका कोई जरूरत भी नहीं है, ठीक। हम लोग यहाँ बस पढ़ते हैं कि केमिस्ट्री फॉर दी पर्पस ऑफ सिविल सर्विसेज। कभी कभी आप हमसे डाउट पूछने आइएगा, हम बता देंगे ये सब। आप भी कहीं कहिएगा शायद सर को अपने ना आता हो, ठीक, तो क्योंकि उसकी रिक्वायरमेंट है। आप जब तक फोकस नहीं रहिएगा, स्पेक्ट्रो में मोनोक्रोमेटर यूज करते हैं एक वेवलेंथ सेपरेट करने के लिए, तो वेवलेंथ आपको सेपरेट करना ही पड़ेगा कि हम केमिस्ट्री पढ़ कौन से कारण से रहे, PhD करने हैं या केमिस्ट्री पढ़ना है हमको इसमें सिविल सर्विसेज के लिए। 3 अच्छे क्वेश्चन लिखने के लिए और 2 एवरेज क्वेश्चन लिखने के लिए, 5ों हम एक बराबर लिख नहीं सकते, क्योंकि ये है बराबर है, अब बराबर करने का ट्राई करिएगा तो क्या होगा, अपने आप को डैमेज करिएगा। तो नेचर के लॉ को कभी हम अवॉइड नहीं कर सकते, तो 5ों हम अच्छा लिख नहीं सकते। 36 मिनट आप समय मत डिवाइड करिए, आप 3 अच्छे से लिखिए, 3 जब अच्छा क्वेश्चन आप लिख देते हैं, आपका अच्छा लिखा हुआ है 35 × 3 = 105। अगर 2 एवरेज भी आप लिख रहे हैं तो एवरेज में 3 क्वेश्चन पढ़ के हमारा जो है रेपुटेशन आपके लिए अच्छा बन गया है, हम आपके एवरेज में भी अभव एवरेज मार्क्स देंगे 55%, 27.5 2 में दिए 55 × 105 कितना हुआ 160 नंबर आपको आ। और अगर सबको बराबर रखिएगा, हम आपको एवरेज का जो है वो अपर लिमिट मान रहे हैं, 30-30 नंबर दे रहे हैं सब में, तो भी 185 ही हुआ, 10 नंबर का यही गैप है और 10 नंबर में बहुत कुछ हो जाता है, ठीक। तो हम लोग जो भी फोकस करते हैं, हम लोग जब भी पढ़ते हैं तो इसी पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ते हैं, हमको कोई MSc नहीं करना, हम एक पर्पस के लिए पढ़ रहे हैं, उस पर्पस को आप याद रखिए, ठीक। अब क्योंकि हमको तो रोज ही बोलते रहना है,
तो आज यहीं पे हम लोग इस सेमिनार को एंड करते हैं विथ दी बेस्ट ऑफ लक टू ऑल ऑफ यू फॉर योर प्रिपरेशन, बेस्ट ऑफ लक टू द नितीश मौर्या फॉर हिज फ्यूचर वर्क एज इंडियन फॉरेन सर्विस ऑफिसर, क्योंकि इनका चॉइस ही इंडियन फॉरेन सर्विसेज था, तो के लिए बेस्ट ऑफ लक टू निरंजन कुमार, आप इस साल भी दीजिए और हमारी तमन्ना है कि आप IAS बनिए। ठीक, तो आज इसी के साथ हम लोग एंड करते हैं। ठीक।